So hello everyone and welcome to very important session of RBI Grade B exam. Now why I am saying that it is an important session, वो आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा जैसे ही आप इस वीडियो को आगे देखोगे. So the title of the video is today, the topic of discussion is how you can score 70 plus in GA in RBI Grade B. कैसे आप RBI Grade B के GA section में 70 plus marks ला सकते हो. Now I am not exaggerating it. Because I myself have scored 70 plus marks in GA in RBI Grade B examination 2 times. And I also have experience in teaching the students of RBI Grade B. So that's why you also can score 70 plus marks in RBI Grade B in GA section. Now the thing is, why we are discussing separately about GA? Hum current affairs ke baare mein alag se kyun discuss kar rahe hain? Why is it so important? Alright? So, धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे why current affairs is important, what is the scope of current affairs, कौन कौन सी जगह पे current affairs का इस्तेमाल हो सकता है. Then we will talk about how you should start reading current affairs, how you should start studying current affairs. Then we will talk about the sources, what to study and what not to study. And then I will tell you how to study and how to retain the facts. Alright? So, ये सारी चीजें डिस्कस होंगी आज की वीडियो में. सो प्लीज लास्ट तक वीडियो देखना एंड आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो कंप्लीटली आई कैन गारंटी यू दैट यू विल बी एबल टू स्कोर 70 प्लस मार्क्स इन आरबीआई ग्रेड बी इन जीए सेक्शन डेफिनेटली. ऑलराइट, सो लेट्स स्टार्ट विद द सेशन एंड फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स टॉक अबाउट द इंपॉर्टेंस ऑफ करंट अफेयर्स. सो आई शुड नॉट टेल यू हाउ मच इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स इज फॉर आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन. कितना इंपॉर्टेंट है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए. बिकॉज If I talk about phase one, तो out of 200 marks, 80 marks का GA आता है. There are 80 question worth 80 marks from one section only and that is GA. And this GA includes, मैं पहले आपको बता देता हूं थोड़ा सा, this GA includes current affairs and static GK also. Static GK भी इसके अंदर include होता है, but most of the part is from the current affairs. So we will focus on the current affairs. And static GK का भी मैं आपको बताऊंगा, don't you worry about that. So talking about importance, अगर किसी एग्जाम में 200 नंबर का एग्जाम है और उसमें से 80 मार्क्स किसी एक सेक्शन में से ही आ रहा है, then ये तो क्लियर है that ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. अगर if you are able to score 70 marks in GA itself and in the rest of the section, quant, reasoning and English, if you can score 50% marks also, then आपका जो कट ऑफ है फाइनल वाला वो क्लियर हो जाएगा बहुत आराम से. ठीक है, सो इफ यू आर एबल टू स्कोर 70 मार्क्स इन जीए, ठीक है, एंड उसके अलावा जो क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश है आपका, इसमें इफ यू कैन स्कोर 50% मार्क्स, अगर आप इसमें 50% मार्क्स भी लेके आओगे तो डेफिनेटली जो आपका फाइनल कट ऑफ है वो निकल जाएगा. ठीक है, सोचने की बात ही नहीं है. सो करंट अफेयर्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन. इफ यू डू नॉट हैव द कमांड ओवर करंट अफेयर्स, अगर आपका करंट अफेयर्स के ऊपर कमांड नहीं है, then you will not be able to clear this examination. I'm saying this clearly. मैं आपको clearly बता देता हूँ, अगर current affairs पे आपका hold नहीं है, then आपका RBI grade B examination clear करने का सपना सपना ही रह जाएगा, वो कभी सच नहीं बनेगा. ठीक है, और मुंगेरी लाल के सपने नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको बिल्कुल सच बता रहा हूँ. You can score 70 plus marks. Alright. अब कैसे 70 plus score करोगे ये आपको समझ में आ जाएगा by the end of this session. Don't worry. Now what is the scope of current affairs? Current affair का scope क्या है? देखो current affair का scope इतना ज्यादा है ना कि कभी कभी current affair को लगने लगता होगा कि अपुन ही भगवान है. ठीक है, इतना ज्यादा scope है उसका. Current affair का तीनों phase में, देखो RBI तीन phase में होता है. Phase one, which is you can say the preliminary examination, then we have phase two, mains examination, and then interview. Phase one में तो you all know, out of 200 questions, 80 questions are from the current affairs part. In phase two, in both the subjects, ESI हो गया, FM हो गया, इन दोनों ही subjects में current affairs पूछे जाते हैं. ठीक है, and finally interview. अब अगर interview की मैं बात करूँ, so interview is a kind of discussion. Now the person who is taking your interview is also a person from this earth, वो भी इसी दुनिया का आदमी है, वो भी वही newspaper पढ़ रहा है, वो भी आपके आसपास की चीजें सुन रहा है, समझ रहा है, तो वो question भी तो वहीं से पूछेगा. He will ask questions from the हॉट टॉपिक्स, जो कि आजकल के हॉट टॉपिक है, उसी में से क्वेश्चन पूछेगा. एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हॉट टॉपिक्स हियर? करंट अफेयर्स. सो बेसिकली आई वांट से कि करंट अफेयर हैज द ह्यूज स्कोप. करंट अफेयर का जो स्कोप है वो बहुत ही ज्यादा है, तो यू कांट इग्नोर करंट अफेयर. ठीक है,
सो मैं फिर से एक बात आपको याद दिला दूं, इफ यू आर इग्नोरिंग करंट अफेयर्स देन द आरबीआई ग्रेड बी का सपना विल रिमेन सपना, वो सपना रह जाएगा, वो कभी सच नहीं होने वाला, ठीक है। करंट अफेयर्स को बहुत ज्यादा फोकस में रख के चलना है। सो तीनों ही फेजेस में इसका इंपॉर्टेंस है, फेज वन में, फेज टू में भी, इंटरव्यू में। फेज वन में तो वी नो 80 मार्क्स का आता है, फेज टू में, फेज टू में ईएसआई के जो 30 क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव के होते हैं उसमें से अराउंड 15 टू 20 क्वेश्चंस आर फ्रॉम द करंट अफेयर्स ओनली एंड द रेस्ट 10 क्वेश्चंस आर फ्रॉम द स्टैटिक पार्ट। सेम विद द केस ऑफ एफएम, एफएम में एटलीस्ट 10 क्वेश्चंस तो होते ही हैं करंट अफेयर्स के एंड द रेस्ट 15 20 क्वेश्चन आर फ्रॉम द स्टैटिक पार्ट। सो यू कैन रियलाइज फ्रॉम दिस दैट हाउ मच इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स इज। ऑलराइट, नाउ आगे बढ़ते हैं, अब स्टार्ट करते हैं फेज वन करंट अफेयर से। सो द टुडेज डिस्कशन विल बी फोकस्ड मोर ऑन हाउ टू स्कोर 70 प्लस इन फेज वन, बट आई विल ऑल्सो टेल यू अबाउट फेज टू फॉर ईएसआई एंड एफएम ऑल्सो, दोनों के लिए हम बात करेंगे, बट 70 प्लस कैसे लाना है दिस शुड बी द टारगेट। ऑलराइट, सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन मेरे पास स्टूडेंट्स के आते हैं इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, दैट हाउ वी शुड स्टार्ट रीडिंग करंट अफेयर, हम करंट अफेयर को शुरू कैसे करें, बिकॉज इट इज एन ओशन, करंट अफेयर एक ओशन है, तो हम उसको शुरू कैसे करें, दैट इज द बिग क्वेश्चन। सो फॉर देम द आंसर इज इन दिस बॉक्स, उनके लिए आंसर इस बॉक्स में है, आप यहां पे देख सकते हो। सो बिफोर स्टार्टिंग करंट अफेयर्स, बिफोर स्टार्टिंग करंट अफेयर्स गो थ्रू द प्रीवियस ईयर्स पेपर, जो आरबीआई ग्रेड बी के पिछले साल के पेपर है उसको जाके देखो, किसी भी एग्जामिनेशन को देने से पहले उस एग्जामिनेशन को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, अगर आप उसको समझोगे नहीं तो आप उसके साथ रिश्ता कैसे बनाओगे, हाउ विल यू बी एबल टू मेक अ रिलेशनशिप विद दैट एग्जामिनेशन एंड हाउ योर रिलेशनशिप विल बिकम सक्सेसफुल, ठीक है ना। सो फॉर दैट यू हैव टू केयरफुली एग्जामिन द प्रीवियस ईयर्स पेपर्स। फर्स्ट ऑफ ऑल द वेरी फर्स्ट स्टेप इन स्टडिंग बिफोर स्टार्टिंग करंट अफेयर्स इज टू एग्जामिन द प्रीवियस ईयर पेपर एंड फ्रॉम दोज प्रीवियस ईयर्स पेपर्स यू हैव टू आइडेंटिफाई द टॉपिक्स फ्रॉम वेयर द क्वेश्चंस आर बीइंग आस्क्ड, जहां जहां से क्वेश्चन आ रहे हैं फिर वो आपको आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे टॉपिक की, यस यहां से क्वेश्चन आ रहा है, यहां से क्वेश्चन आ रहा है, ये टॉपिक्स हैं। सी देयर इज नो डिफाइंड सिलेबस फॉर जीए इन आरबीआई, ठीक है, वी ऑल नो देयर इज नो डिफाइंड सिलेबस, आरबीआई हैज नॉट गिवन एनी सिलेबस ऑफ जीए, ठीक है, बट वी हैव टू स्टिक टू समथिंग ना, हम सब कुछ तो पढ़ के जा नहीं सकते ना, अगर हम सब कुछ पढ़ने लगे तो कभी भी हमारा सिलेबस जीए का कंप्लीट ही नहीं हो पाएगा। ऑलराइट, सो क्योंकि आरबीआई ने सिलेबस डिफाइन नहीं किया है, कोई बात नहीं, यू कैन डिफाइन द सिलेबस, आप खुद से डिफाइन कर सकते हो। नाउ हाउ यू कैन डिफाइन द सिलेबस ऑफ जीए, बाय एनालाइजिंग द प्रीवियस ईयर्स पेपर्स। ऑलराइट, एंड फाइनली देन यू हैव टू प्रायोरिटाइज द टॉपिक्स, कि आपको टॉपिक्स की लिस्ट बना के फिर उसको आपको देखना है, यू हैव टू कंपेयर दोज टॉपिक्स विद द क्वेश्चंस आस्क्ड इन द प्रीवियस ईयर्स पेपर एंड देन यू हैव टू प्रायोरिटाइज ऑल द टॉपिक्स, कि कौन सा मुझे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लगता है और कौन सा सबसे कम इंपॉर्टेंट लगता है। छोड़ना कुछ भी नहीं है, नथिंग, नो टॉपिक इज नॉट इंपॉर्टेंट, द ओनली थिंग इज अ टॉपिक कैन बी वेरी इंपॉर्टेंट एंड सेकंड थिंग अ टॉपिक इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। एक टॉपिक ऐसा हो सकता है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और दूसरा वो होगा जो कि सिर्फ इंपॉर्टेंट है, बट ऐसा कोई टॉपिक नहीं होगा जो कि नॉट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छोड़ के कुछ भी नहीं जाना, वी डू नॉट हैव द स्कोप ऑफ लीविंग एनी सिंगल टॉपिक, ठीक है, बिकॉज द टारगेट इज टू स्कोर 70 प्लस एंड इफ यू वॉन्ट टू स्कोर 70 प्लस देन यू कांट अफोर्ड लीविंग एनी टॉपिक। ऑलराइट, तो आगे बढ़ते हैं, सो दिस इज हाउ यू कैन स्टार्ट, ठीक है। सबसे पहला तरीका क्या है स्टार्ट करने का, यू हैव टू एग्जामिन द प्रीवियस ईयर्स पेपर, आइडेंटिफाई द टॉपिक्स एंड देन प्रायोरिटाइज इट। मूविंग अहेड, तो मैंने यहाँ पे आपको कुछ लिस्ट बता रखी है, आई हैव डन द होमवर्क फॉर यू, ये कुछ चीजें हैं, ये कुछ टॉपिक्स हैं विच आई हैव आइडेंटिफाइड फ्रॉम द प्रीवियस ईयर्स पेपर्स विच आर रेगुलरली बीइंग आस्क्ड इन द आरबीआई एग्जामिनेशन। इंपॉर्टेंट नेशनल न्यूज लाइक द कैंपेन्स रन बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, एमओयूज साइंड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और द डिपार्टमेंट विद इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, पार्टनरशिप्स, लोन्स एंड एडवांसेस टेकन और गिवन बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, एनी इंपॉर्टेंट एक्ट, ठीक है, कोई पॉलिसी है, ये सारी चीजें कम अंडर दी हेडिंग ऑफ इंपॉर्टेंट नेशनल न्यूज। देन स्टेट न्यूज, नाउ स्टेट न्यूज में अब एक चीज आपको ध्यान रखनी है, यू आर नॉट गिविंग अ स्टेट पीएससी एग्जामिनेशन, ठीक है, यू आर नॉट गिविंग अ स्टेट पीएससी एग्जामिनेशन, आरबीआई ग्रेड बी इज अ जनरलिस्ट जॉब, आप किसी स्टेट स्पेसिफिक के बारे में ज्यादा पढ़ के जाओगे, दिस इज नॉट द आइडिया। इन स्टेट न्यूज यू जस्ट हैव टू डू द स्कीम्स विच हैव बीन लॉन्च्ड बाय द स्टेट्स, बट दो स्कीम्स ऑल्सो
need not be discussed in detail. उसको डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है. यू जस्ट हैव टू रिमेंबर द नेम ऑफ द स्कीम एंड द स्टेट विच हैज लॉन्च्ड इट. ठीक है, स्कीम का नाम क्या है और किस स्टेट ने उसको लॉन्च किया है. ठीक है, दैट इज मोर देन इनफ. इससे ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है स्टेट स्कीम में से. ऑलराइट, एनी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम लॉन्च्ड बाय स्टेट, एनी इंपॉर्टेंट पार्टनरशिप बिटवीन टू और मोर स्टेट्स और बिटवीन सेंटर एंड स्टेट्स एंड एनी लोन विच हैज बीन प्रोवाइडेड बाय एनी इंटरनेशनल बैंक टू एनी पर्टिकुलर स्टेट. ठीक है, इंटरनेशनल यूज में you have to study all the important conventions, all the important summits and all the important conferences and most importantly the locations of these conference, the country which have organized it and what was the theme and if anything important in that summit, in that conference or in that convention. theek hai, government scheme the most important part. ab dekho phase 1 mein bhi government scheme likh raha hu main. aaj tak to main aapko ye batata tha ya aapne kahin bhi kisi ki bhi video mein dekha hoga. You must have heard that government schemes are important for phase 2. But this myth has been broken. अब ये जो myth है ये खत्म हो चुका है after the last examination of RBI Grade B, because in that examination they have asked various question from the government scheme in phase 1 as well. Phase 1 में भी बहुत सारे question पूछे थे इस बार. ठीक है ना, तो government schemes are very very important for phase 1 and phase 2. Then defense related question like any new exercise among the countries or between India and other country, any new ship which has been launched, aircraft or any other weapon related news. ठीक है, जैसे for example where the government is you know establishing a setup for वो AK-47 के लिए एक setup बन रहा है. ठीक है, ये सारी चीजें अगर कोई weapon से related भी आई हैं तो all these things are important. Then reports and indices, I should not tell you how much important are these reports and indices are very very important. Banking and economy, all the news related to banking and economy are important. GDP forecast, ek question definitely aata hai, ek question pakka aata hai GDP forecast se, so all the GDP forecast are important. But yahan pe ab GDP forecast bhi bahut sari organizations karti hain, but aapko bahut zyada jo important organizations hai keval unka hi yaad rakhna hai. Appointments, any important appointments which has been done, jaise ki koi let's say किसी बॉडी का कोई चेयरमैन अपॉइंट हुआ, सो दैट बिकम्स इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम. ठीक है, इंपॉर्टेंट डेज, अवार्ड्स, स्पोर्ट्स, एंड स्पोर्ट्स आर एट बोथ नेशनल लेवल एंड बोथ इंटरनेशनल लेवल. इंटरनेशनल लेवल पे टेनिस के कप टूर्नामेंट्स होते हैं, बैडमिंटन के टूर्नामेंट्स होते हैं, ओलंपिक हो गया, एशियन गेम्स, कॉमनवेल्थ गेम्स, ऑल दीज थिंग्स आर इंपॉर्टेंट. एंड नेशनल लेवल पे लाइक द क्वेश्चन फ्रॉम IPL कैन बी आस्क्ड, the question from Ranji Trophy can be asked. Ranji is not so important, but yes, कभी अगर उनका दिमाग खराब हो गया तो वो यहां से भी पूछ सकते हैं. ठीक है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, सो एनीथिंग कैन बी आस्ड फ्रॉम द नेशनल लेवल स्पोर्ट्स ऑल्सो. ऑलराइट, यूनियन बजट मोस्ट इंपॉर्टेंट. यूनियन बजट छोड़ना आप किसी भी तरीके से अफोर्ड नहीं कर सकते. सिमिलरली यू कांट अफोर्ड टू लीव इकोनॉमिक सर्वे. एंड फाइनली अगर कुछ आपको इसके अलावा भी इंपॉर्टेंट लगता है तो ऑल दीज थिंग्स कैन बी इंक्लूडेड इन द सिलेबस ऑफ करंट अफेयर्स. सो दिस इज द सिलेबस ऑफ करंट अफेयर्स इन फ्रंट ऑफ यू, दिस कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट. यू कैन कॉल इट द सिलेबस ऑफ करंट अफेयर्स फॉर RBI ग्रेड बी एग्जामिनेशन. ठीक है, नाउ इसके साथ साथ मैं आपको यहीं पर स्टैटिक जीके का भी बता देता हूं. नाउ यू मस्ट बी वंडरिंग कि स्टैटिक जीके का जो पोर्शन है वो कितना होता है आउट ऑफ 80. सो लेट मी टेल यू दिस, आउट ऑफ 80 क्वेश्चन अराउंड 10 टू 15 क्वेश्चन आर फ्रॉम द स्टैटिक जीके. एंड दिस स्टैटिक जीके इज नॉट द स्टैटिक जीके एक्चुअली, लेट मी टेल यू दिस. दीज क्वेश्चन आर डिराइव फ्रॉम द करंट अफेयर्स पार्ट ओनली. ठीक है, ये जो क्वेश्चन है ये करंट अफेयर से ही आते हैं. जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कि कोई बजट का, मान लो कि आपने स्कीम का कोई क्वेश्चन है जो कि बजट में मैंशन था. ठीक है, अब उससे रिलेटेड कोई भी स्टैटिक क्वेश्चन बन सकता है. ठीक है, इसके अलावा लेट्स से कि कोई भी न्यूज आए किसी भी नेशनल पार्क से रिलेटेड, एनी न्यूज रिलेटेड टू नेशनल पार्क, रिलेटेड टू नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व नेशनल पार्क. सो फॉर एग्जांपल रिसेंटली देयर वाज अ न्यूज, बिकॉज न्यूज ऑन रामगढ़ विषधारी नेशनल पार्क फ्रॉम राजस्थान दैट इट विल बिकम टाइगर रिजर्व नाउ. ठीक है, सो दे कैन आस्क यू दैट वेयर दिस रामगढ़ विषधारी नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व इज लोकेटेड. सो दिस इज हाउ द क्वेश्चन is asked from the in the static GA part. ठीक है, तो static GK को आपको बहुत ज्यादा time देने की जरूरत नहीं है. Yes, you have to give certain time to static GK as well, but बहुत ज्यादा time देने की जरूरत नहीं है.
द थिंग्स विच यू आर रीडिंग थ्रू द करंट अफेयर्स, उसके थ्रू ही यू कैन प्रिपेयर द स्टैटिक जीके पार्ट, ठीक है। और स्टैटिक जीके में अगर मान लो 15 क्वेश्चन आ रहे हैं तो आई कैन डेफिनेटली गारंटी यू कि 15 में से 10 क्वेश्चन तो आप इन करंट अफेयर्स के थ्रू ही निकाल लोगे, ठीक है। यू कैन इजिली मार्क 10 questions out of 15 questions in the static GK if you are religiously studying your current affairs, ठीक है। So this is the syllabus of current affairs and static GK. Now static GK में क्या क्या चीजें हो सकती है, national parks हो सकते हैं, wild life sanctuaries हो सकते हैं, ये सारी चीजें। इसके अलावा any convention, any international convention जैसे UNFCCC है, UNFCCC, ठीक है। Other than this, एनी स्पोर्ट जिससे रिलेटेड कोई स्टैटिक न्यूज है, एनी अवार्ड जिससे रिलेटेड कोई स्टैटिक न्यूज है, और इसके अलावा देयर कैन बी क्वेश्चन फ्रॉम पॉलिटी ऑल्सो, ठीक है। पॉलिटी से भी क्वेश्चन हो सकता है, बट पॉलिटी से क्वेश्चन सिर्फ एक ही होता है, मिनिस्टर्स की, हु इज द मिनिस्टर ऑफ दिस दैट मिनिस्ट्री, ठीक है। उससे ज्यादा डीप क्वेश्चन नहीं होगा। लक्ष्मीकांत पढ़ने मत बैठ जाना या लूसेंट पढ़ने मत बैठ जाना पॉलिटी के लिए, नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है। नाउ let's talk about what to study and what not to study. Now this is the most important question, this is the most important question. kai baar mere paas ye question aaya hai student se ki hame kya follow karna hai, kya follow nahi karna hai, newspaper padhna hai ya nahi padhna hai, aur is tarike ke kai sare questions. so first let me tell you what not to study. sabse pehle main bata deta hu ki aapko kya nahi padhna hai. so let me break a myth here. आपको यहां पे हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस, इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन, इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन, देन देयर इज नो नीड टू रीड हिंदू न्यूज़पेपर और द इंडियन एक्सप्रेस, ठीक है। आपको हिंदू या फिर इंडियन एक्सप्रेस या कोई भी डेली आपके कोई भी न्यूज पेपर अगर आप फॉलो करते हो तो वो पढ़ने की जरूरत नहीं है। यस आई एम सेइंग दिस कि आपको न्यूज पेपर नहीं पढ़ना है। ये थोड़ा सा आपके लिए स्ट्रेंज हो सकता है कि यार ये तो न्यूज पेपर पढ़ने के लिए मना कर रहे हैं, तो मैं बता रहा हूँ न्यूज़पेपर पढ़ने में टाइम वेस्ट मत करना, बिकॉज आप चाहे कितने भी प्रो हो न्यूज़पेपर पढ़ने में तब भी आपको एक घंटा तो लगेगा, ठीक है। और उस एक घंटे में हो सकता है कि आप चार या पांच न्यूज ही निकाल पाओ न्यूज़पेपर से जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इट इज पॉसिबल दैट इन दैट वन आवर यू कुड ओनली एक्सट्रैक्ट ओनली 4 or 5 न्यूज विच आर इंपॉर्टेंट फॉर योर आरबीआई एग्जामिनेशन। सो वट इज दी वैल्यू ऑफ दिस वन आवर, एक घंटे में आपने पेपर पढ़ा, 5 न्यूज निकाली, उसमें से एक भी नहीं आया एग्जाम, हो सकता है ना, या हो सकता है एक आ जाए, पांचों तो नहीं आएंगे। इट इज नॉट पॉसिबल कि पांचों क्वेश्चन जो आपने हिंदू में से निकाले वो आ गए एग्जाम में, इट इज नॉट पॉसिबल। ऑलराइट, सो हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, बार बार रिपीट कर रहा हूँ। हो सकता है आप में से कई लोग ऐसे होंगे जिनको ये बात अच्छी ना लगे, पसंद ना आए, पर यहां पर मैं अपनी अच्छी बात लगवाने नहीं आया हूँ। आई एम हेयर टू जस्ट टेल यू द स्ट्रैटेजी ऑन हाउ यू कैन स्कोर 70+ इन GA, ठीक है। मैं मेरी बात अच्छी लगे या खराब लगे दैट इज नॉट माय कंसर्न। ऑलराइट, नाउ अब करना क्या है, देखो ठीक है, व्हाट नॉट टू स्टडी, न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना है तो क्या पढ़ना है, मैं बताता हूं क्या पढ़ना है। देखो ये दो सोर्सेज मैंने आपके सामने लिखे हैं, सी आई एम नॉट हेयर टू सेल माय कोर्स, हम यहाँ पे अपना मैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन का कोर्स बेचने नहीं आया हूँ, वो तो वैसे भी बिक रहा है और बिकता रहेगा भगवान की कृपा से। बस मैं आपको ये बताने आया हूँ दैट हाउ यू कैन स्कोर 70+। अब आपको सोर्स क्या फॉलो करना है फॉर करंट अफेयर्स, सी देयर आर टू सोर्सेज इन द मार्केट। नंबर वन इज द स्पॉटलाइट व्हिच इज कंपाइल्ड एंड कंपोज्ड बाय नेहा मैम, एंड वन यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ दिस करंट अफेयर्स क्लाउड करंट अफेयर्स मंथली PDF। आपने दोनों का नाम सुना होगा, स्पॉटलाइट का तो सुना ही होगा और इसका भी सुना होगा अफेयर्स क्लाउड का। नाउ यू कैन फॉलो आइदर ऑफ दीज मंथली मैगजीन्स, इनमें से कोई भी एक मंथली मैगजीन को रिलीजियसली फॉलो कर लो, ठीक है, आपका 70+ आना तय है। नाउ ये दोनों सोर्सेज मैं इसलिए बता रहा हूं, दो सोर्सेज मैं आपको इसलिए बता रहा हूं बिकॉज इट इज पॉसिबल कि कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको स्पॉटलाइट अच्छा लगेगा, कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको अफेयर्स क्लाउड अच्छा लगेगा, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई भी फॉलो कर सकते हो, दोनों आपको बढ़िया नंबर 70+ नंबर दिलाने में हेल्प करने वाले हैं, देयर इज नो डाउट इन दैट। नाउ लेट मी टेल यू द डिफरेंस बिटवीन स्पॉटलाइट एंड अफेयर्स क्लाउड। स्पॉटलाइट में और अफेयर्स क्लाउड में आपको डिफरेंस बता देता हूं। द डिफरेंस इज दैट द स्पॉटलाइट इज डिजाइंड स्पेशली फॉर आरबीआई ग्रेड बी एग्जाम, जो स्पॉटलाइट है वो स्पेशली आरबीआई ग्रेड बी के लिए बनाई गई है, बट दिस अफेयर्स क्लाउड मंथली मैगजीन इज फॉर ऑल द एग्जामिनेशन, इट केटर्स टू ऑल द एग्जामिनेशन ऑफ द कंट्री, बट दिस स्पॉटलाइट केटर्स ओनली टू द आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन एंड अदर रेगुलेटरी बॉडी एग्जामिनेशन ओनली, नॉट फॉर ऑल द एग्जामिनेशन, ठीक है।
जैसे देर आर सर्टेन सेक्शंस इन अफेयर्स क्लाउड मैगजीन विच आर नॉट एट ऑल इंपॉर्टेंट फॉर आरबीआई ग्रेड बी, लाइक फॉर एग्जाम्पल देर आर सर्टेन टॉपिक्स रिलेटेड टू एनवायरमेंट इन दिस मंथली पीडीएफ, सो दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट, क्वेश्चंस आर नॉट आस्क्ड इन आरबीआई एग्जाम, ठीक है ना। सो स्पॉटलाइट एंड अफेयर्स क्लाउड एनी ऑफ देम कैन बी फॉलोड, इनमें से कुछ भी एक मैगजीन आप फॉलो कर सकते हो, बट एक ही मैगजीन फॉलो करना, दोनों फॉलो मत करना, दोनों फॉलो करोगे तो करंट अफेयर्स ही पढ़ते चले जाओगे, बाकी चीजों का टाइम नहीं मिलेगा, बिकॉज बोथ दीज मैगजीन्स आर सो मच कॉम्प्रिहेंसिव दैट इट टेक्स टाइम, इसको पढ़ने में टाइम लगाना पड़ता है आपको, ठीक है ना। तो आइदर ऑफ दीज कैन बी फॉलोड एंड दोनों ही दोनों मैगजीन आपको 70+ डेफिनेटली दिलवाएंगी, कोई इसमें डाउट की बात ही नहीं है, ठीक है। नाउ लेट्स मूव अहेड। अब ये क्वेश्चन बहुत बार आता है, हाउ मेनी मंथ्स ऑफ सीए। सी देखो दो चीजें हैं, जब हम एग्जाम में बैठे हैं और जब मैं एग्जाम देने जा रहा होता हूं ना, तो मुझे पता होता है कि आज का एग्जाम मेरा पास होगा या नहीं होगा, और वो इसलिए होता है क्योंकि मेरी प्रिपरेशन इस लेवल की होती है कि मेरे को कोई डाउट ही नहीं है कि मेरा एग्जाम निकलेगा। सो बार बार स्टूडेंट्स ये वाला क्वेश्चन पूछते हैं कि कितने मंथ का करंट अफेयर मेरे को करके जाना है, कितने मंथ का करंट अफेयर करके जाना है। इनफैक्ट कुछ स्टूडेंट तो मेरे से बार्गेन करने लग जाते हैं, अगर मैं कहता हूं कि 6 महीने तो वो कहते हैं नहीं क्या 4 महीने में नहीं हो पाएगा क्या, तो ये तो यार बात गलत है ना, आप मेरे साथ क्यों बार्गेनिंग कर रहे हो, मैं तो पेपर बना ही नहीं रहा है ना। सो द क्वेश्चन इज कितने महीने का करंट अफेयर करना है। आइडियली यू हैव टू डू 6 months करंट अफेयर, मिनिमम 6 महीने का करंट अफेयर तो करके जाना ही जाना है, उससे कम आप अफोर्ड नहीं कर सकते, मिनिमम 6 महीने का करंट अफेयर करके जाना है। बट इफ यू वॉन्ट टू स्कोर 70+ marks एंड इफ यू वॉन्ट टू बी ऑन द सेफर साइड, You should do 8 months current affair. 70+ इतने आसानी से नहीं आएंगे, देखो मेहनत करनी पड़ेगी। अब मैं आपको यहाँ पे कोई मतलब वो चिराग नहीं दे रहा हूँ कि हाँ उसको घिसोगे और 70+ आ जाएंगे, ऐसा नहीं होगा, आपको हार्ड वर्क तो देखो करना ही पड़ेगा। मैं सिर्फ आपको तरीका बता सकता हूँ कि हाउ यू कैन स्कोर, करना खुद ही है आपको, ठीक है। मैं आपको आपको कोई वो नहीं दे रहा हूँ, कोई चूरन नहीं दे रहा हूँ कि चूरन खाया और अगले दिन 70+ आ गए, ठीक है, ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर कोई ऐसा कह रहा है तो वो झूठ बोल रहा है तुमसे, वो तुम्हें पागल बना रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। 8 months का करके जाओगे तो सेफ साइड पे रहोगे, कोई भी नहीं रोक सकता तुम्हें, आराम से निकाल लोगे, 70+ आ जाएंगे। जब मैंने प्रिपेयर किया था तो मैं 1 साल का करके गया था, तब मेरे 70+ आए थे। चलो मैं अपना भी बता देता हूँ, मैं 1 साल का करंट अफेयर्स करके गया था, बट मैं कहूँगा 1 साल की जरूरत नहीं है, बिकॉज एग्जामिनर भी इतना पीछे जाके क्वेश्चन नहीं बनाता है। बट यस इन फ्यूचर जरूरत पड़ सकती है, बिकॉज अगर हम आजकल का ट्रेंड देखें, इफ यू सी द ट्रेंड ऑफ दीज डेज एग्जामिनेशन, दे आर आस्किंग वेरी बेकार क्वेश्चन, सो दे कैन ऑल्सो गो बैक टू द लास्ट 1 year एंड दे कैन फ्रेम एनी क्वेश्चन फ्रॉम द लास्ट 1 year ऑल्सो, ठीक है। बट अभी के लिए आई वुड रिकमेंड मिनिमम 6 months तो करना ही है, बट इफ यू वॉन्ट टू स्कोर 70+ एंड इफ यू वॉन्ट टू एक्सेल इन करंट अफेयर्स पार्ट एंड जी ए पार्ट, देन यू शुड गो फॉर 8 months करंट अफेयर्स, ठीक है। और हमेशा याद रखो यार कि ना, एक चीज मैंने देखी है कि ना, स्टूडेंट्स बैठे रहते हैं फॉर द नोटिफिकेशन, ठीक है, और फिर जब नोटिफिकेशन आता है तो उसके 1 महीने बाद एग्जाम होता है, फिर उन्हें लगता है कि यार अब तो 1 ही महीना बच गया, तो ये तो बात गलत है ना यार। आपको जब पता है कि एग्जाम आने वाला है, इफ यू नो दैट नोटिफिकेशन विल डेफिनेटली कम, देन व्हाई आर यू वेटिंग फॉर द नोटिफिकेशन टू कम, व्हाई आर यू नॉट प्रिपेयरिंग फॉर द एग्जामिनेशन, किस बात का इंतजार कर रहे हो क्या, मतलब मुझे वो चीज समझ नहीं आती कि किस चीज का इंतजार कर रहे होते हैं स्टूडेंट। नोटिफिकेशन आना है भाई, नोटिफिकेशन आना या नहीं आना ये आरबीआई का काम है, या कब आना, ठीक है, आपका जो काम है वो करते रहो ना, एंड योर ड्यूटी इज टू प्रिपेयर, और वो आप करते नहीं हो, आप बैठे रहते हो कि चलो ठीक है नोटिफिकेशन आएगा तो पढ़ेंगे, और जब नोटिफिकेशन आता है उसके 1 महीने के बाद एग्जाम होता है तो फिर बैंड बज जाती है। सो दिस शुड नॉट बी द आइडिया, पहले से पढ़ के चलो भाई, टाइम दो ना चीजों को, हर चीज टाइम से होती है। एक बेबी को पैदा होने में 9 महीने लगते हैं, अगर वो 5 महीने में पैदा हो जाएगा तो क्या होगा, ऑफ कोर्स वो अनहेल्दी होगा, विवाह हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। तो वही सेम चीज है, अगर आपको किसी एक एग्जाम को प्रिपेयर करने के लिए 6 महीने देने हैं तो 2 महीने में कैसे कर लोगे, पॉसिबल ही नहीं है, है ना। अब जैसे नोटिफिकेशन आएगा, ये क्वेश्चन बहुत आता है, जैसे ही नोटिफिकेशन आया तो स्टूडेंट ये पूछने लगते हैं कि कैन आई प्रिपेयर इन अपकमिंग 1 month, क्या मैं प्रिपेयर कर सकते 1 महीने में, नहीं कर सकते भाई, छोड़ दो, नहीं कर सकते 1 महीने में प्रिपरेशन आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन की, नहीं हो सकती, 2 महीने में भी नहीं हो सकती, इट टेक्स टाइम, ठीक है ना। आगे चलते हैं, नाउ हाउ टू स्टडी एंड हाउ टू रिटेन, दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कैसे पढ़ना है और कैसे उसको रिटेन करना है, पढ़ना भी क्या है, रिटेन भी करना है, रिवाइज भी करना है, एग्जाम में सही भी लिखना है,
ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, इसको जरा ध्यान से देखना. नंबर वन, सिंस दीज डेज क्वेश्चंस आर नॉट दैट मच फैक्चुअल. लास्ट ईयर के एग्जामिनेशन में भी हमने देखा था कि क्वेश्चन बहुत ज्यादा फैक्चुअल थे नहीं, ठीक है. इनफैक्ट देयर वर सम क्वेश्चंस जिसमें से आपको पांच स्टेटमेंट में से एक स्टेटमेंट इनकरेक्ट थी वो निकालनी थी या करेक्ट थी वो निकालनी थी, राइट. सो फॉर दैट टाइप ऑफ क्वेश्चंस यू हैव टू कॉन्सेंट्रेट ऑन एनालिसिस ऑफ अ पर्टिकुलर न्यूज रादर देन जस्ट मगिंग अप द फैक्ट्स, ठीक है. यू शुड कॉन्सेंट्रेट ऑन द एनालिसिस पार्ट, ठीक है. किसी भी न्यूज को पढ़ो तो उसको एनालाइज करो, ठीक. ऐसे ही मत पढ़ो कि ठीक है ये आईसीआईसीआई बैंक है या ये एचडीएफसी बैंक है, ये इसकी ऐप है और ये इसने इस दिन निकाली. दिस इज नॉट इनफ. इफ एचडीएफसी बैंक हैज लॉन्च एनी ऐप या इफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज लॉन्च एनी पॉलिसी और स्कीम, देन यू हैव टू डिस्कस इन ब्रीफ, देन यू हैव टू स्टडी इन ब्रीफ अबाउट दैट स्कीम. उसके बारे में थोड़ा सा तो पढ़ो, बहुत ज्यादा डिटेल में मत जाओ, बट यस यू हैव टू स्टडी इन ब्रीफ. सो यू हैव टू बेसिकली एनालाइज एनी पर्टिकुलर टॉपिक. Then you have to connect the dots. This is very important. This will definitely help you a lot. See, इसमें आपको क्या करना है? Let's say कि आप कोई करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो and then कोई भी शब्द आया, let's say स्टेट आ गया उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश के बारे में आपने जो भी पढ़ा है, this is the time to recall about that. ठीक है, let's say you are studying the monthly PDF of October. ठीक है, and there you get any news from उत्तर प्रदेश. Now you have to recall in past 1 month or 2 month or 3 month the news, all the news related to Uttar Pradesh. तो इससे क्या होगा कि आपने जो पीछे पढ़ा था वो भी आपका revise होता जा रहा है. And this technique मैं आपको PIB के session में भी कई बार बता चुका हूँ और कई बार मैं आपके सामने करके भी दिखा चुका हूँ. जैसे कोई word आता है तो उससे related जितनी भी चीजें होती हैं मैं बता देता हूँ. So this is the way. इससे क्या होगा, इससे दो फायदे हैं. पहला फायदा तो ये है कि आपके dots connect होते चले जाएंगे. किसी भी एक नाम को सुनते ही आपके दिमाग में 10 चीजें आनी चाहिए, ठीक है. और दूसरा फायदा यह है कि आपकी रिवीजन भी हो रही है. ऑलराइट, एंड नंबर थ्री, करंट अफेयर को अपने एग्जाम का या अपने सिलेबस का पार्ट मत समझो. इट इज अ पार्ट ऑफ योर लाइफ. करंट अफेयर्स अगर आपकी लाइफ का पार्ट बन गया जिस दिन, उस दिन 70+ मार्क्स दूर नहीं है, ठीक है. चलते चलते करंट अफेयर्स पढ़ो, चलते चलते, ठीक है. कहीं बैंक का बोर्ड दिख गया तो बैंक का सीईओ रिवाइज कर लो, कि बैंक का जो सीईओ है वो रिवाइज कर लो. उस बैंक ने कुछ अगर कोई ऐप निकाली है उस ऐप का नाम याद कर लो क्या था, ठीक है. चलते चलते आरबीआई का बोर्ड दिख गया, आरबीआई के गवर्नर का नाम याद कर लो, चारों डेप्यूटी गवर्नर का नाम रिकॉल कर लो, ठीक है. या चलते चलते मोदी जी दिख गए तो मोदी जी ने क्या क्या पॉलिसी निकाली है वो याद कर डालो. तो दिस शुड बी द पार्ट ऑफ योर लाइफ, नॉट द पार्ट ऑफ योर सिलेबस. ओनली देन 70+ का सपना हो सकता है पूरा, ठीक है. एंड लिमिट योर सोर्सेज. देखो सब कुछ नहीं पढ़ सकते तुम, ठीक है. सब कुछ नहीं पढ़ सकते, मैं फिर से कह रहा हूं. अगर सब कुछ पढ़ने का टाइम होता तो फिर आरबीआई एग्जामिनेशन निकालना बहुत आसान हो जाता. यू डोंट हैव दैट मच टाइम दैट यू कैन स्टडी ऑल द पीडीएफ अवेलेबल इन द मार्केट, ठीक है. इवन सम स्टूडेंट्स हैव आस्क्ड मी दैट शुड आई स्टडी द पीटी 365 ऑफ विजन आईएएस फॉर आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन. यूजलेस थिंग फॉर आरबीआई ग्रेड बी. अगर आप यूपीएससी की प्रिपेयर कर रहे हो तो ठीक है, यू शुड गो फॉर इट. आरबीआई के लिए जरूरत ही नहीं है. आरबीआई के लिए आई हैव टोल्ड यू द सोर्सेस, आइदर स्पॉटलाइट और अफेयर्स क्लाउड. पर दोनों नहीं, दोनों में से कोई एक, ठीक है. दोनों मत पढ़ के जाना. दोनों पढ़ के जाओगे तो एक महीने में दोनों पीडीएफ खत्म नहीं कर सकते किसी एक महीने की, ठीक है. तो दोनों नहीं करने हैं, अपने सोर्सेज को लिमिट रखना है. कोई एक भी सोर्स पकड़ो और उस पर ट्रस्ट करो यार. और मैंने आपको दो सोर्सेज बता दिए हैं जिनको पढ़ के मेरे 70+ आए हैं दो बार. उन दोनों में से कोई एक पढ़ लेना, ठीक है. और तीसरी चीज और सबसे चौथी नहीं पांचवी चीज और जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रिवीजन, रिवीजन एंड रिवीजन. करंट अफेयर्स का रिवीजन नहीं किया तो वो उड़ जाएगा. आज आपने कोई चीज पढ़ी है, लेट्स से टुडे यू हैव स्टडीड 10 न्यूज, ठीक है. देन इफ यू आर स्टडिंग दोज 10 न्यूज आफ्टर अ पीरियड ऑफ 1 month, देन वो तो धरती गोल हो चुकी है तब तक, ठीक है. तब तक वो उड़ चुका है, उसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, कोई रेलेवेंस नहीं है आपके दिमाग में, वो है ही नहीं, वो खत्म हो गया है, ठीक है ना. सो बेसिकली द आइडिया इज टू रिवाइज. अब रिवाइज कैसे करना है ये मैं आपको बता देता हूँ. जो तरीका मैं फॉलो करता हूँ हमेशा रिवीजन के लिए वो मैं आपको बता देता हूँ, शायद आपको मदद करेगा. एंड दिस इज द बेस्ट वे आई बिलीव. लेट्स से टुडे इज व्हाट इज द डेट टुडे, आई फॉरगेट द डेट. लेट्स से टुडे इज 1st March, ठीक है. मान लेते हैं आज 1st March है एंड ऑन 1st March यू हैव स्टडीड 10 pages फ्रॉम स्पॉटलाइट, ठीक है. लेट्स से यू हैव स्टडीड 10 pages फ्रॉम स्पॉटलाइट, 10 pages आपने पढ़ लिए स्पॉटलाइट से, ठीक है.
Now on 2nd March को जब आप आओगे, let's say you have studied another 10 pages, ठीक है? And now जब आप 3rd March पे आओगे, then before moving ahead to the next 10 pages, please revise these 20 pages. Only then you should move ahead to the next page. ऐसे ही दो दो दिन की पेजेस पढ़ के, दो दो दिन का अपना टास्क खत्म करके उसको रिवाइज करते रहो कंटिन्यूसली. अब जब आप इसको कंटिन्यूसली रिवाइज करते रहोगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि इन 10 पेजेस को पढ़ने की दोबारा जरूरत नहीं पड़ेगी, या आपके दिमाग में छप चुका होगा. दिस इज द वे आई फॉलो. और उसी तरीके से इन 10 पेजेस को पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बार बार रिवाइज करोगे तो ये आपको कभी दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये आपके दिमाग में छप चुका होगा, ठीक है ना? सो दिस इज हाउ यू हैव टू रिवाइज द स्पॉटलाइट और अफेयर्स क्लाउड, विच एवर द मंथली मैगजीन यू आर फॉलोइंग. और रिविजन ही एक फाइनल गुरु मंत्र है टू रिटेन द फैक्ट्स. रिटेन करने के कुछ तरीके और भी बताए मैंने, लेकिन बेस्ट तरीका इज टू रिवाइज, ठीक है? इन सब चीजों के साथ अगर रिविजन नहीं हुआ, ठीक है, दीज थिंग्स आर इंपॉर्टेंट, आई एग्री, बट अलॉन्ग विद दीज रिविजन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. इफ यू आर नॉट रिवाइजिंग द थिंग्स, कुछ भी कर लो, करंट अफेयर्स का आंसर आप नहीं मार्क कर पाओगे, ठीक है ना? और रिविजन करने का मतलब ये नहीं होता बिल्कुल भी, मैं फिर से बता रहा हूं, कि 1st मार्च को आपने कोई चीज पढ़ी और अब उसको जाके पढ़ोगे 1st अप्रैल में, कोई फायदा नहीं है, छोड़ दो. ऐसे अगर रिवाइज कर रहे हो तो मत करो, फिर तो एग्जाम के टाइम में ही पढ़ लेना, ठीक है ना? सो दिस इज हाउ टू स्टडी एंड हाउ टू रिटेन. सो ये था आइडिया फेज वन के करंट अफेयर्स का, कि आपको कैसे अपने करंट अफेयर्स को टैकल करना है, कैसे चीजों को याद रखना है. आई बिलीव आई हैव टेकन ऑल द क्वेश्चंस जो कि स्टूडेंट का डाउट रहता है. बट अगर कोई क्वेश्चन छूट गया हो तो यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन, ठीक है? अभी हम फेज टू की भी बात करेंगे, जाना मत कहीं. तो ये था फेज वन का, कैसे आप 70+ ला सकते हो. और यही चीजें मैंने फॉलो करी थी, एंड बींग योर टीचर एंड बींग योर एक्स फेलो एस्पिरेंट, मैं आपको बता सकता हूं कि यस, अगर ये सारे तरीके आप फॉलो करोगे तो 70+ कहीं नहीं गए. और मैं फिर से कह रहा हूं, आई एम नॉट एग्जैजरेटिंग इट, 70+ आ सकते हैं और आते हैं. भाई आते हैं कि नहीं, जिनके आते हैं उनके पास भी तो 24 घंटे एक दिमाग और दो हाथी हैं, तुम्हारे पास भी वही है ना? तो ऐसा तो नहीं है कि उनके पास कुछ 3 हाथ हैं, 4 दिमाग हैं, 5 आंखें हैं और एक दिन में उनके पास 60 घंटे हैं. दिस इज नॉट द वे. ऑलराइट, सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द फेज टू. फेज टू का करंट अफेयर तो और ज्यादा ईजी है, ठीक है? देखो, याद कैसे करना है, हाउ यू हैव टू स्टडी, हाउ यू हैव टू रिटेन, एंड हाउ मेनी मंथ्स आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. Those things will remain same for phase 2 as well. In phase 2, I'm just going to tell you the sources and the syllabus. Alright. First of all, talking about ESI. सबसे पहले ESI की बात कर लो. ESI में जो सबसे important चीज होती है, वो होती है government scheme. Out of 30 questions in objective, 15 questions are from the government scheme. 15 question government scheme के हैं, ठीक है? Then indices and reports, very very important. GDP forecast इसमें भी पूछ ली जाती है. So you can't ignore GDP forecast in current affairs of ESI. Union budget and economic survey, so many questions. ठीक है, जब पहले ज़्यादा number of questions आते थे तो उसमें तो बहुत सारे question थे. But now since they have reduced the number of question to 30, you can expect 2 or 3 questions from budget and survey. और 2-3 question बहुत होते हैं. एक question भी बहुत होता है यार. एक question, आधा आधा number, कभी 0.66 मार्क्स से अगर फेल हो गए तब तुम्हें समझ में आ जाएगा कि एक नंबर की वैल्यू क्या है या एक क्वेश्चन की वैल्यू क्या है. मैं हुआ हूं, एक एग्जाम मैंने कभी दिया था जिसमें मैं 0.66 मार्क्स से फेल हुआ था. ऑलराइट, सो क्वेश्चन की कीमत समझो, वरना एग्जाम तुम्हारी कीमत नहीं समझेगा. देन फाइनली एनी करंट अफेयर्स विच इज रिलेटेड टू इंडियन इकोनॉमी. नाउ द क्वेश्चन इज, ये सब कैसे करें भाई? आपने ये तो बता दिया कि क्या करना है, ये तो बताया नहीं कि कैसे करना है. बता रहा हूं, डोंट वरी, आगे चलते हैं. दीज आर द सोर्सेज. सोर्सेज में देखो, 3 सोर्सेज आपको फॉलो करने हैं. नंबर 1 है स्पॉटलाइट. नाउ ये क्वेश्चन बहुत बार स्टूडेंट मेरे से पूछते हैं कि क्या स्पॉटलाइट हम फेज 2 के लिए भी पढ़ के जाएंगे? यस, यू हैव टू स्टडी स्पॉटलाइट फॉर फेज 2 एज वेल. स्पॉटलाइट तो आपको, स्पॉटलाइट आपके लिए बुक नहीं है, स्पॉटलाइट आपके लिए बाइबल है. वो आपको आरबीआई के एग्जामिनेशन के शुरू से लेके लास्ट तक पढ़नी है. ऑलराइट, सो स्पॉटलाइट प्लस PIB 247 सेशंस एंड PDF जो कि मैं कंडक्ट करता हूँ PIB 247 के सेशंस, और इसकी मंथली PDF भी होती है टू द एनरोल स्टूडेंट. बट येस, टू द नॉन एनरोल स्टूडेंट्स ऑल्सो वी आर प्रोवाइडिंग डेली PDFs, ठीक है? देन गवर्नमेंट स्कीम, अपनी तारीफ में मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा. अगर गवर्नमेंट स्कीम्स पढ़ना है तो कहीं मत जाओ,
यू कैन सर्च अनुज जिंदल गवर्नमेंट स्कीम, देयर यू विल गेट द प्लेलिस्ट ऑफ दिस गवर्नमेंट स्कीम, जिसमें ऑलमोस्ट सारी गवर्नमेंट स्कीम्स कवर हैं। एंड बिफोर ऑल द एग्जामिनेशन, जब भी एग्जाम होता है, मैं जनरली नहीं, ऑलवेज, लास्ट ईयर भी देखो, आप देख सकते हो गवर्नमेंट स्कीम का रिविजन सेशन कंडक्ट हुआ था जब लास्ट एग्जाम हुआ था, एंड दिस ईयर ऑल्सो आई विल कंडक्ट द रिविजन सेशन फॉर गवर्नमेंट स्कीम स्पेशली, ठीक है। एंड जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम उसमें मैं कराऊंगा, उसी में से क्वेश्चन आएगा, उससे बाहर नहीं आएगा, ठीक है, नहीं आएगा, मतलब नहीं आएगा। अभी लास्ट टाइम नबार्ड के एग्जाम में जो जो स्कीम बताई थी उसी में से क्वेश्चन आया था, सेम यहाँ पे भी यही होने वाला है। सो दीज थ्री सोर्सेज यू हैव टू फॉलो फॉर ESI करंट अफेयर्स, नंबर वन स्पॉटलाइट, नंबर टू PIV247 सेशंस, एंड नंबर थ्री गवर्नमेंट स्कीम्स सेशंस। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द फाइनेंस करंट अफेयर्स। सो व्हाट इज द सिलेबस? एनी न्यूज गिवन बाय RBI एंड SEBI, RBI notifications, press release and reports beautifully covered by Tanvi ma'am, banking and economy and union budget and economic survey of course, and in ESI also, I think I have missed this, in yes, nahi hai, theek hai, union budget and economic survey to dekho karna hi hai, to union budget and economic survey, and again union budget ki agar aapne video nahi dekhi hai to aap jaake dekho, usse zyada budget padhne ki zarurat hi nahi hai, you don't have to go in more detail is video se zyada, ठीक है ना, इतना बहुत है, इससे ज्यादा नहीं आएगा क्योंकि उसमें पूरा का पूरा बजट कवर्ड है। अब नाउ यहाँ पे भी ना कुछ स्टूडेंट्स की एक आदत है कि वो क्या करते हैं कि बजट का डॉक्यूमेंट पूरा लेके बैठ जाएंगे 500 पन्नों का, फिर उसको पढ़ेंगे बैठ के। भाई आप ये सोचो कि क्या आपको बजट में PhD करना है या आपको एग्जाम निकालना है? आपको एग्जाम निकालना है ना, तो बजट में PhD क्यों कर रहे हो बैठ के, या सर्वे में PhD क्यों कर रहे हो बैठ के? सर्वे के लिए इतने अच्छे सुंदर सेशन अनुज सर ने बनाए हैं, वो देखो ना, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो? इकोनॉमिक या यूनियन बजट के लिए मैंने सेशन बनाया, देखो PDF भी दी है फ्री में, देखो, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो? किसी भी टॉपिक को उसके औकात के हिसाब से पढ़ो, उससे ज्यादा मत पढ़ो, ठीक है, मैं कई बार बता चुका हूं। नाउ फाइनेंस करंट अफेयर्स के सोर्सेस, अगेन स्पॉटलाइट, जैसा कि मैंने बताया स्पॉटलाइट विल वर्क एज अ बाइबल फॉर यू, सो स्पॉटलाइट इज इंपॉर्टेंट फॉर फाइनेंस करंट अफेयर्स ऑल्सो, एंड द RBI 247 सेशंस कंडक्टेड बाय तन्वी मैम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, डेली PDFs जो PPT से वो पढ़ाती हैं वो आपको मिलती ही होंगी, अलॉन्ग विद दैट वीकली PDFs आर ऑल्सो प्रोवाइडेड टू द एनरोल स्टूडेंट। सो इसमें इससे बाहर आज तक तो कोई क्वेश्चन आया नहीं, नाइदर इन FM नॉर इन ESI, आगे पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, वैसे नहीं आना चाहिए आई बिलीव, ठीक है। तो दीज आर द सोर्सेज फॉर ESI एंड FM करंट अफेयर्स, एंड फेज वन का हमने डिस्कस कर लिया है कि किस तरीके से आप 70+ मार्क्स ला सकते हैं। सो आई बिलीव गाइस कि थोड़ा सा क्लैरिटी मिला होगा आपको रिगार्डिंग दी करंट अफेयर्स। अगर तब भी आपके दिमाग में कोई सवाल है, बाकी रह गया है, तो यू कैन आस्क इन दी कमेंट सेक्शन, आई विल डेफिनेटली आंसर दोज क्वेश्चंस, और अगर बहुत ज्यादा क्वेश्चंस होंगे तो आई विल अगेन मेक अनदर वीडियो ऑन दैट। ऑलराइट, सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, टारगेट 70+ इन GA इन RBI ग्रेड बी एग्जामिनेशन, प्लीज डोंट फॉरगेट। अगर फिर भी कोई डाउट होंगे तो यू कैन फॉलो मी ऑन Instagram and you can follow me on Telegram as well, वहां पे भी आके questions पूछ सकते हो। All right, so thank you so much for watching, goodbye, take care and God bless.